लो जी मेरे भाई, कलसरी अनारी मादिन का शौक करें भाई, गुलाबी पलकों के अंदर भाई। अनारी कबूतरी है कलसरी भाई। कबूतरी देखो, कबूतरी का चेहरा मोरा देखो भाई, माशाल्लाह से कितने पैने चेहरे के अंदर कबूतरी है। एंटिक जिसे बोलते हैं भाई। मिलेगी नहीं जल्दी से ऐसे मादिन, ऐसे लंबे चेहरे में बिल्कुल हुकदार फेस के अंदर। देख लो मादिन, देखो भाई, गुलाबी पलकों के अंदर भाई। चेहरा मुरा देखो, और मुझे पता है इंशाल्लाह डालते ही वीडियो बिक जाएगी मादिन भाई ये, क्योंकि बहुत लोग मांगते हैं इस तरीके का भाई। कलसरे दे दो लवल भाई, अनारी कबूतरी है भाई, देख लो। और अभी दिखाता हूँ बैठक। लो जी मेरे भाई, बैठक का भी शौक करो भाई, कलसरी अनारी कबूतरी का भाई। एक नंबर की क्वालिटी की कबूतरी है माशाल्लाह से। जो भी मेरा भाई खरीदने का इच्छुक हो, कर ले हमारे नंबर पे कांटेक्ट 99 99 30 11 50, 9999 3011 50। बहुत ही लंबे फेस के अंदर कबूतरी है माशाल्लाह से, कलसरी अनारी।